यहाँ के मल्टीपल रेजिडेंट्स ने यही कंप्लेंट की है कि उन्हें ऐसा लगता है जैसे वॉशिंग मशीन के ड्रायर के पीछे कोई छुप के बैठा हुआ है। ऑस्ट्रेलिया के पर्थ एरिया में यूजुअली जो अपार्टमेंट की लॉन्ड्री रूम्स होते हैं वो काफ़ी नैरो होते हैं और यहाँ पे रोशनी भी काफ़ी कम रहती है अक्सर। एक दिन एक आदमी का फ़ोन यहाँ पे गलती से नीचे गिर गया था जिसका कैमरा ऑन था और उस कैमरा में एक आदमी का मुंह उसे दिखाई दिया वॉशिंग मशीन के नीचे दबा हुआ। लेकिन जब उसने बाद में कैमरा में जो रिकॉर्डेड वीडियो थी उसके बाद जब उसने नीचे झांक के देखा तो वहाँ पर कोई भी नहीं था। यहाँ पर बाद में मेंटेनेंस ने इनके बैक पैनल भी खोल के देखे और वहाँ पे उन्हें खून के निशान मिले और उसके बाद से आज भी यहाँ पे लोग वॉशिंग मशीन में कपड़े डाल के बाहर वेट करते हैं।